ভালো তো আমরাও মানিক সাহান নামে গোল্ড মেডেল চালু করব তাহলে অনিয়মিতদের যাদের জ্বলিয়ে রাখা হয়েছে সৈন্য পদ পূরণ করুক এরা তো বলেছে ওই আন্দোলন থেকেই বলেছে আমরা আসলে প্রথম মন্ত্রিসভাতে পঞ্চাশ হাজার চাকরির ইয়ে বন্দোবস্ত করবো वादा करता हूँ क्या बीजेपी का सरकार आएगा पहला साल में ही हम त्रिपुरा का पचास हजार युवतियों को हम सरकारी नौकरी देगा ये हम ऐलान करके काम आगे बढ़ना चाहता हूँ बीजेपी सत्ता में आने के बाद सब लोगों को रोजगार मिलेगा मैं आज आपको वादा करता हूँ साढ़े बारह लाख युवाओं को बीजेपी पांच साल के अंदर रोजगार देगी और ये जो सात हजार किनकुला ने बताया है पूरे प्रदेश में आंदोलन का युवा मोर्चा का ये साठ हजार नौकरियाँ डेढ़ महीना बाकी है मणि बाबू भर दीजिए साठ हजार नौकरियाँ आपके सिग्नेचर से साठ हजार नौकरियाँ मिल सकती है आप नौकरियां दो नहीं तो गलती खाली करो बीजेपी आएगी और एक साल के अंदर ये सारी साठ हजार नौकरिया हम दे का मोबाइल है तो रिकॉर्ड कर लीजिए पहले भी अमित जी का भाषण जब हुआ था तब भी हम लोग बोला था कि भाषण रिकॉर्ड कर लीजिए किस लिए बीजेपी जो बोलता है वो करता है बीजेपी सरकार आएगा ये जो त्रिपुरा में सात लाख बेकार युवा युवा है ये सब बेकार युवा युवती को हम कोई ना कोई कर्म संस्थापन देगा ये वादा भी हम आप लोग का साथ करना चाहता हूँ आप लोग रिकॉर्ड कर लीजिए बाद में सालाना घुमा घुमा के सालाना अगर हम लोग नहीं करेगा तो बीजेपी को आप एक मौका देंगे दस लाख बेरोजगारों को पांच साल में हम रोजगार देंगे एक बार कम से कम ऐसा हो जाए कि केंद्र में जिस पार्टी की सरकार है उसी पार्टी की पांच पार्ट साल सरकार त्रिपुरा में बने फिर देखिए त्रिपुरा कितना तेजी से दौड़ेगा सात बच्चों तार मंत्री सभा मीटिंग सात बच्चों और मनाया मुख्यमंत्री पलटे से मंत्री सभा मीटिंग को देखना है प्रथम मंत्री সেভেন পে কমিশন কোন কর্মচারীর কাছে গিয়ে বলুক আজকে তেইশ পার্সেন্ট ডিএ বকেয়া আমরা দিয়েছি আমাদের মেমোরেন্ডামে ফাইন্যান্স কমিশনের কাছে তেইশ পার্সেন্ট ডিএ বকেয়া তা আন্দোলন করলে না হয়তো ঠিক দিয়ে দিক তাহলে ভালো তো আমরাও মানিক শাহের নামে গোল্ড মেডেল চালু করব যাক তারা গিয়ে এই বক্তৃতাটা ছাবুনে গিয়ে করুন বল খেলে গিয়ে করুন গঙ্গানগরে গিয়ে করুন আর ওই বেকার যুবকদের ডেকে নিয়ে আসুন শ্রেয়া গোসালকে ডেকে নিয়ে এসে করলে তো সেখানে করবে না গান বাজনা শুনবে কিন্তু কর্মসংস্থানের প্রশ্নে যুবকদেরকে ডেকে নিয়ে এ করুন তোমাদের কী চাকরি কেন নাই তোমাদের কি অসুবিধা বলো বল তারা বলতে আপনার ভিজন দিব